वो कौन सी चीज़ें हैं जो आप रोज़ाना की बुनियाद पे इस्तेमाल कर रहे हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी दिल और दिमाग की नालियों में कोलेस्ट्रॉल, चर्बी और सोजिश पैदा करके आपकी नालियों को बंद कर रही हैं। माय नेम इज़ डॉक्टर बादशाह, सीनियर रेजिडेंट कार्डियोलॉजिस्ट, DH कुसरगोदा। तो मैं आज आपको ऐसी खुराक के हवाले से बताऊंगा, ऐसी चीज़ों के हवाले से बताऊंगा जो आप रोज़ाना की बुनियाद पे इस्तेमाल कर रहे हैं और वो आपकी खून की नालियों को बंद कर रही हैं। नंबर 1 चीज़ है जी फास्ट फूड। जो फास्ट फूड है इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। ये मगरिब की तरफ से ये तोहफ़ा हमारे पास आया है। तो मगरिब वाले जब काम काज कर रहे होते थे तो वो चाहते थे कि उनको ज़्यादा किचन में टाइम ना गुजारना पड़े, तो उन्होंने फिर ऐसा एक फ़ास्ट फूड के नाम से एक आइटम जो है वो लॉन्च किया है ताकि वो जल्दी खा के अपने काम की तरफ जा सकें और हम लोग फ्री रह के फ़ास्ट फूड खा रहे हैं। हमें तो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ भी नहीं है, ना बहुत ज़्यादा मसरूफियात हैं कि हम कहें जी हमने ये इस्तेमाल करना है। तो इसमें क्या है, इसमें केमिकल बहुत ज़्यादा हैं, इसमें कैलोरीज बहुत ज़्यादा हैं। अगर आप एक बर्गर सिर्फ खाते हैं, एक बर्गर, तो उसमें 450 किलो कैलोरीज हैं। यानी कि एक बर्गर जो है वो 6 रोटियों के बराबर ताकत है उसके अंदर, और 1.5 किलो गोश्त के बराबर है वो। यानी कितनी ज़्यादा कैलोरीज हैं। जब इससे आप क्या होता है कि एपिटाइट भी पूरी नहीं होती, कैलोरीज भी ज़्यादा ले लेते हैं, वो जाके सीधी फैट में कन्वर्ट होती है। क्योंकि इसके अंदर क्या है, इसके अंदर सैचुरेटेड फैट होता है बहुत ज़्यादा, और इसके अंदर ऐसी चीज़ें डाली होती हैं प्रोसेसिंग करने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए मैदे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, जिसके अंदर शुगर जो है उसकी मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। तो फास्ट फूड जो है इसको मुकम्मल तौर पे ज़िंदगी से निकालें। नंबर 2 हमारे पास है घी। जो घरों के अंदर बनास्पति घी और कश्मीर घी और इस तरह के घी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये भी हमारी जो खून की नालियाँ हैं इनको तंग कर रहे हैं। इसके अंदर क्या है जी, ट्रांस फैटी एसिड्स होते हैं, सैचुरेटेड फैट होता है जो हमारी खून के नालियों के अंदर LDL को बढ़ाता है और जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको कम करता है, जिसकी वजह से खून की नालियाँ, दिल की नालियाँ, दिमाग की नालियाँ बंद हो जाती हैं। इसकी वजह से फालिज और हार्ट अटैक का ख़तरा और ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल, हमारे सालन के अंदर नमक है, हमारे आटे के अंदर नमक है, हर चीज़ के अंदर। अब तो कुछ लोगों ने चाय के अंदर भी नमक डालना स्टार्ट कर दिया है। कुछ दिन पहले एक पेशेंट को मैंने कहा कि आप ना चीनी ना डाला करें अपनी चाय में, क्योंकि आपको शुगर है, ब्लड प्रेशर है। तो कहते हैं जी मैं तो सिर्फ थोड़ी सी नमक डालता हूँ अपनी चाय के अंदर ना। तो नमक का ट्रेंड भी बढ़ता जा रहा है, चाय में भी डाला जा रहा है। तो नमक जो है उसका इस्तेमाल कम करें। जब आप बेकरी आइटम छोड़ेंगे या फास्ट फूड छोड़ेंगे, ऑटोमेटिकली आपकी जो साल्ट इनटेक है वो कम हो जाएगी। तो एक दिन के अंदर जो है वो 5 ग्राम आप नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जहाँ पे आप 2 से 3 चम्मच सालन में डालते हैं, वहाँ 1 चम्मच डाल लें, या अपना सालन जो है वो बाकियों से पहले निकाल लें अगर आप कोई भी ऐसा मसला है या कोई रिस्क फैक्टर आपके अंदर मौजूद है। नंबर 4 बेकरी आइटम। बेकरी आइटम के अंदर बहुत ज़्यादा जो मीठी चीज़ें इस्तेमाल की जा रही हैं, ये केक का इस्तेमाल है। इसी तरह हमारे पास ये जो 3 पैक जूसेस इस्तेमाल किए जाते हैं। इसी तरह हमारे पास जो पैक जैसे डबल रोटी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। तो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से निकालें, क्योंकि इनके अंदर भी बहुत ज़्यादा कार्ब्स होते हैं जो फैट के अंदर कन्वर्ट होते हैं, और फैट भी LDL में कन्वर्ट होते हैं। LDL क्या करता है, एथेरोस्क्लेरोसिस करता है, जो आपकी खून की नालियाँ हैं इनको बंद कर देता है। तो अपनी ज़िंदगी से आज ही इन सारी चीज़ों को निकालें, और इसका मुतबादिल क्या होना चाहिए, फ्रेश जूसेस का इस्तेमाल करें। आप जो है वो गाजर के जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं, सेब का जूस ले सकते हैं, अनार का जूस इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सब्जियों को ज़्यादा इस्तेमाल करें, फ्रूट को ज़्यादा इस्तेमाल करें, इसके साथ नट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करें, और होल व्हीट आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वाइट राइस आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो कुदरती चीज़ें हैं नेचर के, आप जितना ज़्यादा करीब होंगे बीमारियों से आप उतना ज़्यादा दूर होते जाएंगे। जितना ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड जो है उसका इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो बेकरी आइटम हो, चाहे वो फास्ट फूड हो, चाहे वो पैक हमारे पास जो प्रोसेस्ड फूड होता है, उसका जितना ज़्यादा इस्तेमाल करते जाएंगे उतना ज़्यादा बीमारियों को आप दावत देते जाएंगे। तो आज ही अपने घरों से प्रोसेस्ड फूड को निकालें। घी जो आप इस्तेमाल करते हैं उसकी जगह ऑलिव ऑयल या देसी घी का इस्तेमाल कर लें। सब्ज़ी फ्रूट ज़्यादा इस्तेमाल कर लें, और कोशिश करें कि फ़िश और चिकन का इस्तेमाल ज़्यादा करें। जो रेड मीट है वो बहुत ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल ना करें, उसमें भी कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा होता है जो आपकी खून की नालियों को बंद कर सकता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इन सारी बातों पे ख़ुद भी अमल करें, घर वालों से भी कराएं, ताकि अपने दिल को महफूज रख सकें।